हेलो निधि जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। निधि मैडम, आपका फ़ोन आया है, कोई आपको दिल से फ़ोन किया है, सो हल्का सा समय निकालिए और उनसे बात कर लीजिए। निधि मैडम, प्लीज़ पिक अप द कॉल। निधि मैडम, आपके चाहने वाले आपको कॉल कर रहे हैं, सो हल्का सा समय निकालिए और उनसे बात कर लीजिए। निधि मैडम, आप कहाँ पर बिजी हो, आप क्या कर रहे हो, सो कृपया करके समय निकालिए और उनसे बात कीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा और कोई आपसे नाराज़ हो जाएगा। सो निधि मैडम, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।